चैनल। और आज मैं आया हूँ मैकलॉड में और अभी मैं हूँ मैकलॉड स्क्वायर पे। मैकलॉड स्क्वायर है। आज का जो ब्लॉग है मैं यहाँ से वॉक करके जाने वाला हूँ भागसू वाटरफॉल तक। और लास्ट टाइम मैंने वीडियो बनाया था पर उसमें मैंने दूसरा रूट से गया था जहाँ पे मैं धर्मकोट के अंदर था, धर्मकोट विलेज में। आप देख सकते हो कि चल रही है। ओके गाइस, सो ये भागसू के वाटरफॉल से आने वाला पानी है।